हेलो एवरीवन, वेलकम टू एलजी फिक्सिंग। देखिए हमारे पास एक कस्टमर का रियलमी का मोबाइल आया था। प्रॉब्लम था, डिस्प्ले डैमेज हो गया था। कस्टमर के हाथ से मोबाइल नीचे गिर गया था। देन उसके बाद से मोबाइल ऑन नहीं हो रहा था और डिस्प्ले भी इसका डैमेज था। देन हमारे पास 25 ईयर्स प्लस एक्सपीरियंस इंजीनियर से वो लोग मोबाइल चेक करें। देन इसका बोर्ड में भी शॉर्ट था और इसका मोबाइल डिस्प्ले चेंज करें। डिस्प्ले चेंज करने के बाद देखिए अभी न्यू डिस्प्ले से डिस्प्ले चेंज करने के बाद देखिए मोबाइल अभी ऑन हो गया है। अगर आपको भी कभी ऐसा प्रॉब्लम आया है, अगर इसका मोबाइल का डिस्प्ले चले गया है, अगर स्पीकर्स डैमेज हुए या इसका बॉडी डैमेज हुआ है, आप लोग एलजी फिक्सिंग को ज़रूर कांटेक्ट करिए। हमारे पास एक्सपीरियंस इंजीनियर से वो लोग कंप्लीटली आपको डायग्नोस करके मोबाइल रिपेयर होता है या नहीं बता देंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग एलजी फिक्सिंग।